જામનગરના એક ઉદ્યોગપતિએ ખાનગી ફાઇનાન્સ કંપનીમાં નોકરી કરતી એક યુવતીને બેભાન કરીને દુષ્કર્મ ગુજાર્યાની ફરિયાદ પોલીસમાં નોંધાવતા પોલીસે તપાસ હાથ ધરી છે મહિલાનો આરોપ છે કે આરોપીએ તેને પોતાની કારમાં એક વેલામાં લઈ જઈને બેભાન કરનારું પ્રવાહી ભેળવીને કોલરિંગ પીવડાવ્યું હતું તેની સાથે દુષ્કર્મ આચર્યું અને તે અંગત ફોટા તેમજ વિડિયો શૂટિંગ કરીને બ્લેકમેલ કર્યા હતા

सिक्का पुलिस स्टेशन ने थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को बी एन एस की कलम सिक्सटी फोर टू एम के मुजब रेप का गुना दाखिल किया था इसमें फरियादी है जो एक लोन कंसल्टेंट का काम करती थी और आरोपी को आरोपी ने फरियादी को इसी सिलसिले में सिक्का में सरमद पाटिया के पास भगवती आर्य भगवती रेजिडेंस है वहाँ मिलने को बुलाया और उन्हें कुछ नशीला पदार्थ देके के वहाँ उनका रेप किया ये बना फेबर 2024 का है इसके बाद वो टाइम टू टाइम फरियादी को अलग अलग जगह बुलाता था और उसका रेप करता था सितंबर 2025 तक और इसी के बाद फरियादी ने 31 अक्टूबर 2025 को हमारे पास ये फरियाद दाखिल करवाई इसमें आरोपी अभी डिटेक्ट हो गया इस आरोपी का नाम विशाल है इसमें उन्होंने फरियाद में ये बताया है कि जब फर्स्ट टाइम उनका उन्होंने रेप किया था फेबर uh, दो 2024 में तो उसके बाद उन्हें ब्लैकमेल करके बारमवार बुलाते थे और उनका रेप करते थे बट अभी इसका आगे की तपास चालू है जैसे इसमें इस, इस तथ्य की पुष्टि होती है तो आपको कन्फर्म कर दिया जाएगा